हेलो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे 10 जंगली जानवरों के नाम इंग्लिश में। ठीक है, तो सबसे पहले आएगा हमारा डियर, हिरन, डी डबल ई आर, डियर। ठीक है, उसके बाद आएगा हमारा टाइगर, टी आई जी ई आर, टाइगर। ठीक है, उसके बाद एलिफेंट, ई एल ई पी एच ए एन टी, एलिफेंट। ठीक है, उसके बाद आएगा हमारा फॉक्स, एफ ओ एक्स, फॉक्स। ठीक है, उसके बाद आएगा बियर, बी डबल ई आर, बियर। ठीक है, बियर के बाद आएगा हमारा मंकी, एम ओ एन के ई वाई, मंकी। ठीक है, मंकी के बाद आएगा हमारा लेपर्ड, एल ई ओ पी ए आर डी। ठीक है, उसके बाद आएगा हमारा रैबिट, आर ए डबल बी आई टी, रैबिट। ठीक है, और उसके बाद आएगा हमारा जेब्रा, जेड ई पी आर ई, जेब्रा।